मैंने अभी कल्हाड़ी का कल्हाड़ी से काटना शुरू कर दिया, क्योंकि आरी जो है इनको वो कल्हाड़ी का दस्ता टूट गया है। वीवर ये देखें, कल्हाड़ी टूट कर आगे गिर गई है और ये दस्ता टूट गया। मैं अभी इसको ठीक करता हूँ, फिर आगे की वीडियो बनाता हूँ। तो वीवर कल्हाड़ी हमारी ख़राब हो गई थी। मैंने घर जाकर कल्हाड़ी को जो ठीक किया, जो आप देख सकते हैं, कल्हाड़ी को मैंने खुद ठीक किया है। अब दोबारा से मैं दरख्त को काटने लगा हूँ। तो वीवर आए मेरे साथ और आपको दिखाते हैं कि दरख्त किस तरह काटते हैं। ये दरख्त काटने का फ़ायदा ये होता है कि इनकी एक तो जो एक्स्ट्रा शाख होते हैं ना, वो गिर जाते हैं, और दूसरा ये इनकी जो बढ़ोतरी है वो बड़ी तेज़ी के साथ बढ़ती है। मुझे एक हाथ में मेरे मोबाइल है, दूसरे हाथ में कुल्हाड़ी का भी थोड़ा सा ना हाल ख़राब हुआ हुआ। ये सही तरह काट नहीं रही है, आप देख सकते हैं। काफ़ी निशाने लगाने के बाद ये काट रही है। ये काफ़ी पुरानी कल्हाड़ी थी जो एक साइड पे पड़ी हुई थी। हमने काफ़ी अरसा से उसको यूज़ नहीं किया, इसलिए ये काटने में थोड़ी सी प्रॉब्लम कर रही है। ये आप देख सकते हैं। अभी ये एक वीडियो में मैं ये आपको तमाम प्रोसेसर दिखा नहीं सकता, इसके लिए मुझे 2-3 व्लॉग बनाने पड़ने हैं। मुझे काफ़ी टानियाँ मैंने गिरा दी हैं, अभी और भी हैं। मैं उसकी तरफ आता हूँ। ये छोटी है ज़रा, ये देखें। ये भी छोटी है, इसको काटना आसान होगा। ये मेरे बेटे भी नीचे मेरे साथ काम कर रहे हैं। ये मैंने तकरीबन कुछ ही था इस दरख्त का काट लिया। इसको हम बोलते हैं टाली का दरख्त। तो ये दरख्त काफ़ी मजबूत होता है, इसकी लकड़ी बहुत ज़बरदस्त होती है। ये सैन पीछे करो, सैन इधर इधर लाओ। ये काटना काफ़ी मुश्किल काम, हाथ आ गए मेरे। अभी 10 का काफ़ी हिस्सा जो है वो बाकी है काटने वाला। ये आप देख सकते हैं। इसके ऊपर मैं 2-3 व्लॉग बनाऊंगा, तब जाकर इसकी जो वीडियो है वो मुकम्मल होगी। तो आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल परवेज़ आलमी ऑफिशियल को सब्सक्राइब कर दिया करें, ताकि मेरी हर एक आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। तो ये तकरीबन दूसरा व्लॉग जो है वो मुकम्मल होने वाला है। तकरीबन मैं 5-5 मिनट के व्लॉग बनाता हूँ। ये दूसरा व्लॉग जो है मुकम्मल होने वाला है। साइड की तो वीवर मैंने काट ली है और मैं दूसरी साइड पे आ गया हूँ। पहाड़ी थोड़ी सी जो पुरानी है, उसको काफ़ी अरसा हमने इस्तेमाल नहीं किया, जिसकी वजह से ये काटने में थोड़ी सी मुश्किल कर रही है। इसके अलावा और भी हैं कल्हाड़ियाँ हमारे पास।
पहले तो मैंने इस कल्हाड़ी को थोड़ा सा सेटमेंट किया है ताकि ये लकड़ी जो है वो आसानी से काट ले। अभी अभी भी काफ़ी है ये, इसकी छंगाई करने वाली है। उस तरफ तो मैंने काट ली है, जो छोटे छोटे इसको इतना मुश्किल नहीं है काटना, बड़े जो होते हैं वो टहनियाँ तंग करती है। तो अभी थोड़ी देर में हम एक दूसरे दरख्त पे जाते हैं तो वो मैं दिखाता हूँ वो कितना बड़ा है। और वो बकैन का दरख्त है, ये जो टाली का दरख्त है वो बकैन का दरख्त है। अभी थोड़ी देर के लिए उस तरफ मैं जाता हूँ। तो तब तक के लिए शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़। मिलते हैं एक न्यू व्लॉग के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।